ये वीडियो भाई आज का जो है वो डीलर्स के लिए है, जो दुकानदार हमारे से काम करते हैं गुड़गांव में या कहीं से भी आते हैं। ये होता है जेसी का प्रोग्रामर। इससे आईफोन के डिस्प्ले में टू टोन डल जाता है। जैसे आप डिस्प्ले चेंज करते हो तो नई डिस्प्ले में टू टोन नहीं आता है। अब मान लो आपने आईसी भी चेंज कर दिया, चेंज करने के बाद भी मैसेज आ रहा है या टू टोन नहीं आ रहा, तो आप टू टोन हमारे से डलवा सकते हैं। टू टोन डालने के इसके कोई चार्जेस नहीं है। पहली बात, बिना पैसे क्या हो करके दे रहे हैं, कोई पैसे नहीं लगते हम आपसे। किसी भी दुकानदार को, चाहे वो गुड़गांव का चाहे बाहर का हो, यहाँ पे आके हमारे से टू टोन डलवाना चाहे डलवा सकता है। कोई पैसा आपको यहाँ पे देना नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वीडियो में आप खुद सामने से बोल रहे हैं। ये देखिए, ये हमने पुरानी डिस्प्ले आपके पास होनी चाहिए, पुरानी डिस्प्ले में हमने बैकअप ले रखा है और उसको राइट कर रहे हैं। ये देखिए, ये पूरा राइट हो जाएगा। राइट होने के बाद ये टू टोन भी दिखाएगा और डिस्प्ले का कोई मैसेज भी नहीं आएगा। अगर भाई किसी को भी कराना हो तो आप हमसे कॉन्टेक्ट करो, नीचे हमारा नंबर दिया गया है, बाकी भाई फॉलो कर लो।